पूरनमल सन्स प्लम्बिंग नेटवर्क में आपका स्वागत है। आज मैं आपको बताऊंगा पूरनमल सन्स प्लम्बिंग नेटवर्क की मोबाइल एप्लीकेशन प्लम्बर भाई को किस तरीके से इस्तेमाल करें। सबसे पहले फ़ोन नंबर में अपना पंजीकृत मोबाइल नंबर डाल दें। फिर अपना चुनिंदा सेट किया गया पासवर्ड जो आपने पंजीकरण करते समय अपना पासवर्ड सेट किया था उस पासवर्ड को डाल दें और लॉगिन का बटन दबा दें। ऐसा करने पर एप्लीकेशन का होम स्क्रीन खुल जाएगा। होम स्क्रीन में ऊपर ही ऊपर आपको अपना नाम दिखेगा। उसके बाद में आपको दिखेगा टोटल पॉइंट, मतलब कि आपको आज तक कितने पॉइंट मिले हैं। अगले डब्बे में आपको दिखेगा अवेलेबल फॉर गिफ्ट, यानी कितने पॉइंट हैं जिनसे कि आप गिफ्ट ले सकते हैं। ऊपर सीधे हाथ पे ऊपर कोने में देखेंगे तो आपको 3 लाइनें दिखेंगी, इसे मेनू बटन कहते हैं। मेनू बटन पर जब दबाएंगे तो आपको कुछ ऑप्शन दिखेंगे, रिक्वेस्ट फॉर गिफ्ट, व्यू पॉइंट लेजर, आपका नाम यानी प्लम्बर 1 और लॉग आउट। सबसे पहले हम रिक्वेस्ट फॉर गिफ्ट के ऊपर दबाएंगे। यह बटन दबाने पर आपको सभी इनामों की लिस्ट दिखेगी। सबसे ऊपर लिखा होगा आपके पास में कितने पॉइंट हैं, योर पॉइंट्स कितने। उसके बाद में आपको दिखेगा कितने पॉइंट पर कौन सा गिफ्ट है। उदाहरण की तरह 200 पॉइंट पर तापड़िया एलन की सेट मिलेगा, 250 पॉइंट पर तापड़िया का प्लायर मिलेगा। इस तरीके से आप नीचे जाते जाएंगे तो आप देख सकते हैं 1500 पॉइंट पर बॉश का हैंड टूल किट मिलेगा, 2500 पॉइंट पे एमआई की स्मार्ट वॉच मिलेगी, 9500 पॉइंट पे वर्लपूल का वॉशिंग मशीन मिलेगा, 22000 पॉइंट पर लेनोवो का टैबलेट कंप्यूटर मिलेगा, 65,000 पॉइंट पर बजाज का प्लैटिना मोटरसाइकिल है और 2 लाख पॉइंट पर रॉयल एनफील्ड का बुलेट मोटरसाइकिल है। आपके पास में जब इतने पॉइंट हो जाएंगे तब लाल अक्षरों में यू डोंट क्वालिफाई फॉर दिस गिफ्ट की जगह पर एक हरा बटन आ जाएगा जिसमें क्लेम दिस गिफ्ट लिखा होगा। वह बटन दबाने पर गिफ्ट आपको मिल जाएगा। इसके बाद में मेनू ओपन करें, व्यू पॉइंट्स लेजर पर जाएं। व्यू पॉइंट्स लेजर पर आपको आपके पॉइंट्स का आवागमन दिखेगा। आपको कितनी तारीख को किस ट्रेडर ने पॉइंट्स डाले हैं वो दिखेगा और कितनी तारीख को आपको कौन सा गिफ्ट मिला है वो दिखेगा। किसी भी समय होम स्क्रीन पर जाने के लिए ऊपर पूरनमल सन्स या सूर्य का जो निशान बना है उन पर क्लिक करें तो आप होम स्क्रीन पर आ जाएंगे। होम स्क्रीन पर जब आप नीचे जाएंगे तो आप देख सकेंगे गिफ्ट स्टेटस लिखा है। आप जब भी किसी गिफ्ट के लिए दरख्वास्त करेंगे तो उस गिफ्ट का स्टेटस यहां पर आ जाएगा। जैसा कि आप देख सकते हैं यहां तारीख लिखी है, आपने कौन सा गिफ्ट मांगा वो लिखा है और गिफ्ट का स्टेटस लिखा है। वो गिफ्ट कितनी तारीख को आपको डिलीवर हुआ या वो गिफ्ट किसी कारणवश रिजेक्ट हो गया। दोस्तों, ये चीज ध्यान रखिएगा, आप जिस समय केल्विन का सामान अपने डीलर से दुकान से खरीदें तब दुकानदार को कहें कि आपको आपके पॉइंट्स ट्रांसफर कर दें। एक बार पॉइंट आपके खाते में आ जाते हैं उसके ठीक 1 महीने बाद आप उन पॉइंट का गिफ्ट ले सकते हैं। जब आपके पास में पॉइंट आएंगे उस दिन टोटल पॉइंट में वो पॉइंट ऐड होंगे। उसके ठीक 1 महीने बाद में अवेलेबल फॉर गिफ्ट में वो पॉइंट ऐड हो जाएंगे। एक बार अवेलेबल फॉर गिफ्ट के अंदर आपके पॉइंट इकट्ठे हो जाते हैं उसके बाद में आप उन पॉइंट का गिफ्ट ले सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों, आशा करते हैं आप खूब कमाएं, खूब तरक्की करें। नमस्कार।